आज का हमारा टॉपिक है प्लग को देख के वहाँ से अंदाज़ा लगाना कि हमारा एयर फ्यूल मिक्सचर सही है या नहीं, और प्लग के कलर से हमने एयर फ्यूल मिक्सचर सेटिंग करनी है फॉर बेस्ट परफॉर्मेंस ऑफ द इंजन। अब ये इंजन मैं इसलिए कह रहा हूँ कि यही सेटिंग हर इंजन जिसमें प्लग लगता है उसके लिए सेम यही थ्योरी है। अब हम देखते हैं मोटरसाइकिलों के प्लग उतार के कि प्लग जो हैं उसके कलर कैसे होते हैं, और उसका एंड पे चार्ट देखेंगे। कलर चार्ट से हम आपको समझाएंगे कि प्लग का रंग देख के हम इंजन की किन किन चीज़ों का अंदाज़ा कर सकते हैं। ये देखें, ये होंडा CD70 है। इसका प्लग उतार के इसका कलर देखेंगे और फिर इसको देखेंगे कि इसकी क्या कंडीशन है। ये देखें प्लग का रंग, ये ब्राउन कलर है। ये कलर चार्ट एंड पे देखेंगे, इसकी डिस्क्रिप्शन क्या है। ये प्लग का रंग इस तरह का होना चाहिए, या तो प्लग का रंग ब्लैक होता है या वाइट होता है या ब्राउन होता है। तो ब्राउन जो है ये बेहतरीन एयर फ्यूल मिक्सचर सेटिंग हो तो प्लग का रंग इस तरह का ब्राउन आता है। अगर पेट्रोल ज़्यादा जा रहा हो तो प्लग का रंग काला हो जाता है, अगर कम जा रहा हो तो ये वाइटिश हो जाता है। ये एक और मोटरसाइकिल है, ये भी 70 है। इसका प्लग का रंग भी देखते हैं किस तरह का है, ताकि हमें अंदाज़ा हो कि इसकी फ्यूल मिक्सचर सेटिंग कैसी है। ये देखें प्लग हमने उतार लिया है। अब इसका कलर देखते हैं किस तरह का है। ये देखें इसका रंग भी ब्राउन है। इसका मतलब है कि इसका मिक्सचर सेटिंग भी ठीक है। ये देखें बिल्कुल ब्राउन हुआ है, ना ब्लैक है ना वाइट है। ये प्लग की डिस्क्रिप्शन हम लास्ट में देखेंगे कि प्लग को देख के हमें कैसे पता चलता है कि इंजन की क्या कंडीशन है, मिक्सचर सेटिंग कैसी है। प्लग हमें इंजन के बारे में क्या बताता है, ये हम प्लग के रंग से पता कर सकते हैं। प्लग का रंग हमें इंजन के बारे में बहुत चीज़ें बताता है। ये देखें, ये एक और मोटरसाइकिल है, इसका प्लग भी उतारा है। इसका रंग भी आप देख लें किस तरह का है। ये देखें, ये कलर भी ठीक है, ब्राउन है। इसका मतलब है कि इसकी एयर फ्यूल मिक्सचर बिल्कुल ठीक है। ये देखें, ये सबसे अच्छा प्लग का कलर है। ये कलर एयर फ्यूल मिक्सचर बेस्ट परफॉर्मेंस के लिए बता रहा है कि इस मोटरसाइकिल की मिक्सचर सेटिंग बिल्कुल ठीक है। ये देखें, एक और मोटरसाइकिल है, इसका कलर भी देखते हैं प्लग का किस तरह का है। फिर हम चार्ट देखेंगे कि प्लग का रंग हमें क्या बता रहा है कि मोटरसाइकिल को क्या करने की ज़रूरत है। ये देखें, ये प्लग भी हमने उतार लिया है। इसका कलर देखें, इसका कलर भी ब्राउन है। इसका मतलब है इस मोटरसाइकिल की फ्यूल मिक्सचर भी ठीक है। ये देखें, ये कलर ब्राउन कलर है, ये कलर भी ठीक है प्लग का। अब हम एक 1 to 5 का प्लग उतारेंगे, इसका कलर देखेंगे, उसके बाद हम चार्ट देखेंगे कि प्लग का रंग से हमें क्या कुछ पता चलता है। ये देखें, ये प्लग हमने उतार लिया है। अब इसका रंग देखें। ये देखें, ये प्लग का रंग थोड़ा ब्लैक हुआ है, साफ़ भी होने वाला है। गंदा हुआ है, काफ़ी देर से ये प्लग साफ़ नहीं हुआ। इस प्लग को साफ़ करने की ज़रूरत है, और इसके मिक्सचर में थोड़ी सी पेट्रोल को कम करने की ज़रूरत है। प्लग थोड़ा सा ज़्यादा ब्राउन हो रहा है, ब्लैकिश टच आ रहा है इसमें। ये देखें, ये प्लग चार्ट है। ऑयल फोल्ड का मतलब होता है कि इंजन के अंदर पेट्रोल ज़्यादा जा रहा है। कार्बन फोल्ड का मतलब होता है कि ये प्लग जो है ये कार्बन ले रहा है, इंजन ठंडा चल रहा है। टू कोल्ड का मतलब है कि इंजन सही तरह से गर्म नहीं हो रहा,
इंजन ठंडा रनिंग हो रहा है। कोल्ड और रिच का मतलब है कि या तो इंजन ठंडा रह रहा है या फिर पेट्रोल ज़्यादा ले रहा है। तो प्लग का रंग देखने से हमें ये चीज़ें पता चलेंगी। अब ये नीचे वाले चार्ट में देखें, कोल्ड और रिच का मतलब है या तो मोटरसाइकिल ठंडा या इंजन रह रहा है, गर्म नहीं हो रहा सही तरह, या फिर पेट्रोल ज़्यादा जा रहा है। ओके का मतलब है कि ये बिल्कुल ओके है, मीन के ना ठीक है ना ख़राब है, ओके। नेक्स्ट चार्ट देखें। अब ये देखें, इसमें हमें क्या पता चल रहा है, बेटर, बेस्ट, बेटर। ये प्लग की कंडीशन होनी चाहिए बेस्ट पे। बिल्कुल ऑयल में सेटिंग ठीक है, इंजन ठीक चल रहा है, ना गर्म ज़्यादा रह रहा है ना ठंडा रह रहा है, और प्लग की ये कलर आना चाहिए। गुड का मतलब है कि ठीक है, थोड़ी बहुत सेटिंग का प्रॉब्लम है। और ये नीचे वाला चार्ट देखें, ओके मीन के बाद ठीक है। थोड़ा सा पेट्रोल कम होगा तो प्लग का रंग कैसा होगा, अब उस तरफ जाएंगे हम। पहले पेट्रोल ज़्यादा था तो रंग ब्लैक हो गया था। अब देखें, पेट्रोल अगर कम जा रहा है तो फिर प्लग का रंग कैसा हो रहा है। स्लाइटली हॉट, थोड़ा सा इंजन गर्म हो रहा है। हॉट और लीन, लीन मीन के पेट्रोल कम जा रहा है और इंजन ज़्यादा गर्म हो रहा है। हॉट और लीन, ये आगे आप कलर देख लें, प्लग का कलर इस तरह का हो तो ये इंजन गर्म होने की और पेट्रोल कम जाने की निशानियाँ हैं। ये देखें, इस चार्ट में क्या हो रहा है कि बहुत ज़्यादा इंजन गर्म हो रहा है, पेट्रोल बहुत कम जा रहा है। जब पेट्रोल कम जाएगा तो इंजन ज़्यादा हीट होता है, पेट्रोल ज़्यादा जाए तो इंजन ठंडा हो जाता है। तो इसलिए एयर फ्यूल मिक्सचर की सेटिंग ऐसी होनी चाहिए कि ना पेट्रोल ज़्यादा जाए ना कम जाए, बिल्कुल दरमियाना हो। यानी बेस्ट परफॉर्मेंस के लिए हमें मिक्सचर सेटिंग बिल्कुल ठीक करनी चाहिए। ये देखें, अब ये चार्ट की समरी है। ऊपर से अगर हम लेफ़्ट से शुरू करें तो ये पेट्रोल ज़्यादा और इंजन ठंडा है। इसी तरह आप चलते जाएं, एंड पे आएँ तो पेट्रोल कम और इंजन गर्म हो रहा है। और हमें क्या चाहिए, हमें जो एक्चुअली चाहिए प्लग का रंग, वो इनमें से कोई एक हो, बेस्ट बेटर वाले में से। ये कलर हमें चाहिए बेस्ट परफॉर्मेंस के लिए। अब आप देखें, अगर तो आपका मोटरसाइकिल इस कार्बोरेटर वाला है तो इसमें आपने क्या करना है, ये जो नट है इसको आपने घुमाना है, या क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, मीन के या इसको टाइट करना है या लूज करना है। अगर तो आपका प्लग काला हो रहा है, पेट्रोल ज़्यादा जा रहा है, तो फिर आपने इस नट को 1/4 मीन के 1/4 मीन के चौथा हिस्सा आपने इसको टाइट करना है। अगर प्लग काला हो रहा है तो इसको 1/4 टाइट करना है। अगर आपका प्लग जो है वो वाइट हो रहा है, इंजन हीट हो रहा है, या फिर यूँ समझे कि लीन है, तो इसको आपने 1/4 खोलना है, ओपन करना है। अगर आपका कार्बोरेटर इस शेप का है, ये पुरानी शेप है, इसका थोड़ा सा डिफरेंट है, उलट है इसका। अगर तो पेट्रोल ज़्यादा है, आपका प्लग काला हो रहा है, तो आपने इसके नट को टाइट या लूज करना होता है। अगर तो आपका प्लग ब्लैक हो रहा है, पेट्रोल ज़्यादा जा रहा है, तो आपने इस नट को लूज करना है 1/4। और अगर आपका प्लग जो है वो वाइट हो रहा है, यानी कि मोटरसाइकिल आपकी गर्म हो रही है, तो आपने इसको 1/4 टाइट करना है। उससे आपका पेट्रोल बढ़ जाएगा और आपकी फ्यूल सेटिंग हो जाएगी। इस तरह हम प्लग से अपने इंजन की परफॉर्मेंस के बारे में पता कर सकते हैं, एयर फ्यूल मिक्सचर के बारे में पता कर सकते हैं। हमारा चैनल पसंद आए और इस तरह की वीडियो देखना चाहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें।